नहीं आता है 2.8 पावर नहीं और आता। गाइस ये देखिए इसमें से टट्टी निकलने वाला है जो चेहरे पर लगेगा। उस टट्टी से लोग गोरे हो जाते हैं। कुछ तुम मत लगाना। और बिना सीजर के मैं खोल रहा हूँ, बहुत दम लग रहा है। कचुम्मा निकाल सकता है प्रोडक्ट का, लेकिन खुल नहीं रहा। अब इसे फाड़ना पड़ेगा इसको। देखिए इसे कहता है अनबॉक्सिंग करना। और ये देखिए गाइस इस पे पारस जो टिकटॉकर था पहले, उसने अपना प्रोडक्ट निकाला है। बस में से ये निकला गाइस, ये टट्टी, मेन टट्टी। इसमें पारस का सिग्नेचर भी है, पारस भी है। नुक्स खपे और ख़त्म हो गया। बस टाटा बाय बाय।